छींक आने के वक्त की दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी को छींक आए तो इसको चाहिए कि कहे अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की हम्द और इसका शुक्र। और जो भाई इसके पास हों इन्हें जवाब में कहना चाहिए यरहमुकल्लाह, तुम पर अल्लाह की रहमत हो। और जब वो ये कहें तो छींकने वाले को चाहिए कि वो जवाब के तौर पर कहे यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम, अल्लाह तुमको सही राह पर चलाए और तुम्हारा हाल दुरुस्त फरमाए।